शिक्षविभाग की लापरवाही के चलते सरकारी मिडल स्कूल पानी का तालाब बन चुका है बारिश और आसपास के इलाकों का गंदा पानी स्कूल के मैदान में इखटा हो रहा है आलम तो यह है कि स्कूल के कमरे में अध्यापक पढ़ाने के लिए पहुंच भी नहीं पा रहे नहीं स्कूल के अंदर विध्यारती पहुंच पा रहे है यूदो शिक्षा विभाग के द्वारा स्कूलों की देखभाल हर साथ करोडों रुपे का बजट खर्च किया जाता है लेकिन शिक्षा विभाग के अधिकारियों के लापरवाही के चलते किस तरह से एक स्कूल तलाब बना हुआ है इसका उधारन पलवल के हरी नगर में बने सरकारी स्कूल में देखने को मिल जाएगा आपको तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि स्कूल के मैदान से लेकर कमरों के बाहर चालो तरफ गंदा पानी भरा है स्कूल के अंदर कमरों में जाने के लिए गंदे पानी के बीस से होकर जाना परता है अब पानी के भर जाने से स्कूल में विध्यार्थियों का आना भी बंद हो जाता है आलम ये है कि स्कूल में 300 के करीब छात्र छात्राएं पढ़ रहे हैं लेकिन पानी भर जाने के एक कारण बच्चे स्कूल नहीं आपा रहे अध्यापक अपने कमरों तक नहीं पहुँच पा रहे, पानी ने स्कूल को पूरी तरह से बंद पर दिया है स्कूल में भड़ा ये पानी बारिश के साथ-साथ आस्पास के इलाकों से आने वाले गंदे नाले का भी है और पानी की निकासी ना होने के कारण पानी सरकार स्कूल के मैदान में भड़ जाता है और जीरे दीरे पानी स्कूल के कमरों के बाहर जमा हो जाता है इतना ही नहीं स्कूल की इमार्त के पीछे लगे बिज़ी के खंबे के चारों तरब भी पानी भरा हुआ है इसके चलते कभ हाग साफ हो सकता है और जब से हम आया हमें तो यह मिला यहां पर जब बरसात आती है बरसात के चार महीने यहां पर लगातार यह हालत रहती जैसे आप पीछे इदर देख रहोंगे यहां पानी बड़ा हुआ पूरा ताला बन जाता है यहां पर बच्चे के बैठने कोई जब गया थोड़ा वहां इट डालके बच्चे वहां पाउजाते है थोड़े बहुत थोड़े बहुत पूरी स्टेंट नहीं आरी बच्चों की वालगों पाड़ी है पुरी गढ़ी का पाड़ी है उसमें चला रहा है था उस पानी को निकालने के लिए मुच्छ अपर कर पानी को सिग्ड़ी निकलवा दिया जाए तो अब इसका सोलुशन किस तरह से किया जाए क्या मिट्टी का भर्ट कराया जाएगा यहां पर दिक्कत यह जी यह तो बच्चों के लिए बहुत ज्यादा समस्या हो जाती है बच्चे यह बच्चे यहां आनी सकते पानी के अंदर घुस नहीं सकते बच्चिया घुसते हैं तो गिर्फ पड़ते हैं उनके किताब तहला भीज जाते हैंगे मास्टरों ने खुब कंप्लेंड कर ली आज तक किसी डियो